हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो अभी सुबह का टाइम हो रहा है, तो अभी मैं उठ गया हूँ, भी चाय वगैरह पी लिए। तो आज हम लोग जाने वाले हैं अपनी गाड़ी को वॉश कराने के लिए। काफ़ी ज़्यादा गंदी हो चुकी है, ब्लैक वाली, उस दिन लेके गए थे और तब से चल ही रही है इधर उधर। तो काफ़ी ज़्यादा गंदी हो चुकी है, तो उसको साफ़ करा देते हैं आज। आज छुट्टी भी है, आज पता नहीं कौन सा कोई फेस्टिवल है, मोमडन का शायद, तो उसकी आज छुट्टी भी है। तो आज फ्री टाइम है, तो आज सोच रहे हैं गाड़ी वॉश करा दें। तो चलिए अभी चलते हैं अपनी गाड़ी वॉश कराने। मेरे यार, हाँ बताओ। हाँ? यहाँ पे दो बस खड़ी हैं पहले से। लगेगी भैया, कितनी देर लगेगी? दुलानी है तो अभी यहाँ पे 10-15 मिनट लगेंगे, एक बस जाने वाली है। तो अभी इसकी मैटी वगैरह निकाल दी है यहाँ पे। अभी इसकी टॉवल वगैरह अंदर जो पड़ी हैं, तौलियाँ वगैरह, वो भी निकाल देंगे। उसके बाद इसकी सफाई होगी। इसके नीचे ही मार देना भैया, भैया डैशबोर्ड के नीचे हम बहुत निकलते हैं। अंदर भी इसकी हवा लगवा दे रहे हैं। काफ़ी गंदी हो चुकी थी, काफ़ी डस्ट निकल रही है अंदर। डैशबोर्ड के नीचे भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डस्ट निकल रही थी। गाड़ी अभी ऊपर से धुल चुकी है, अंदर अभी पॉलिश वगैरह रह गई है। हाँ सब होगा। गाइस अभी गाड़ी साफ हो गई है और ये देखिए थार आ रही है। ये मेरी गाड़ी का बगाली कुछ नहीं है जैसा कि लोगों ने बताया। तो अभी हम लोग निकलते हैं यहाँ से। इधर जाली रह गई है, उसको उठाते हैं, पीछे डाल दो ऐसे। चलो स्टेडियम में का ये बहुत सही ये सही है ना। अंदर काफ़ी बढ़िया हो गई है। अंदर बहुत ज़्यादा धूल निकली थी इसमें, काफ़ी दिनों से साफ़ नहीं हुई थी इसलिए।
गाइस हम लोग अपना फोटो एक दो फोटो लेते हैं उसके बाद चलते हैं। तो अभी यहाँ पे एक दो फोटो लिए हैं, तो अभी चलते हैं। फोटो 2-4 ले लिए लेकिन फोटो बेकार आ रहा है क्योंकि सुबह हम लोग ऐसे ही चले आए थे बिना मुंह धोए इसलिए फोटो सही नहीं आ रही। तो गाइस हम लोग भेलपुरी ही सही रोक लो सूगी कैसी बना लो सूगी बना दो। तो भेलपुरी खाते हैं, सुबह से कुछ खाया नहीं, चाय पी के निकल आए थे हम लोग। दूध साथ में लाए थे लेकिन दूध कहाँ है, दूध पीछे पड़ा है। तो गाइस हमारी भेलपुरी आ चुकी है, इससे ज़्यादा भूख लग रही है, अभी खाने लगे। अभी कहीं रुकते हैं आगे चल के छाए में, तब खाते हैं। हाँ कितनी भीड़ है, गाय की वजह से गाइस पूरा रोड जाम हो चुका है। देखिए नहीं रोकी। तो अभी यही हमारी भेलपुरी चली मस्त, अंदर शीशे बंद करके एसी चला के। हवा मस्त चल रही है, हवा बढ़िया चल रही है। कवर निकाल लो। तो अभी इसको कवर डाल के खड़ा कर देते हैं, फिर से गंदी हो जाएगी नहीं तो। डालो लाठी, हाँ लाठी आगे। कवर खराब हो गया है गाइस, धूप की वजह से खराब निकल गए दोनों कवर। गाइस चाय भी इसके अंदर ही रह गई है, कवर लगा नीचे से कवर बेल्ट लगा मिल गई। देखिए कैसे चाबी निकाल रहा है बंदा। चाबी निकालो ना, अंदर भाई बहुत अच्छा लग रहा है तुम्हें। कैसे ड्राइवर हो गाइस। गुलाब का फूल और ये मिष्टी आ गई है गेट खोलने और भाग गई है। मिष्टी भाग गई। ये साइकिल ली है गाइस, मोटे टायर वाली। ये देखिए गाइस। अभी चाबी रह गई थी गाड़ी में, अब एक फ़ोन रह गया। हद है यार, ले आओ, हम ना जा पा रहे। देखिए फ़ोन लेने गया बंदा। इधर सामने काफ़ी अच्छा व्यू है, सामने ही जीट रोड है। ये देखिए गाइस स्पेशल साइकिल, इसका एक साइड का हैंडल ही नहीं है, पंचर खड़ी है। अभी 11 बज गए हैं, 11:15। 9 बजे निकले थे हम लोग, 2 घंटे हो गए। 2 घंटे क्या हो रहा है ये? हाँ मेरी फोटो खींचो।
बाल पकड़ रही है। आया पागल है। क्या कौन सी भाषा बोलती हूँ है? आज के लिए बस इतना ही। अभी मैं काम करने बैठ गया हूँ, कुछ काम करूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग ब्लॉग्स के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।